अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि कल हम यहाँ पे काम छोड़ के गए थे। तो हमने जो है फर्स्ट रूम जो ये था, इसमें हमने पुट्टी की थी, सिंगल पुट्टी। ये पीछे बिल आ रही है, इसको हमने कुछ नहीं किया, इसको हमने सिर्फ उतार के, तो इसका जो है ऊपर से उतार के हमने इसको प्राइमर करना है वाटरप्रूफ, उसके ऊपर वाटरप्रूफ पेंट मारना है। तो ये पीवीसी है छत में, ये आप देख सकते हो। ये हमने सिंगल पुट्टी की है दीवार पे, ये सिंगल पुट्टी, उसके ऊपर रगड़ाई की है हमने। तो इसको अब पेंट करके पूरा हम आपको दिखाएंगे कि हमने कैसा पेंट किया, डिज़ाइन कौन सा लगाया, कलर कौन सा किया। ये फर्स्ट रूम है हमका, जिसमें हम कल 2 बंदे थे, जिसमें हमारे जो यहाँ पे आशु साहब हैं, अच्छे पेंटर हैं, बड़े बढ़िया कारीगर हैं ये। तो यहाँ पे 2 बंदे थे हम। तो हमने जो है 2 रूम को पुट्टी की थी, 3 रूम को। तो दूसरा ये रूम है कि हमने सिंगल ही पुट्टी है। यहाँ पे रेत जो है वो थोड़ी सी मतलब बारीक रेत थी, उसमें हमें थोड़ा सा सफाई चाहिए थी। तो ये हम जब इसको पेंट करेंगे आपको दिखाएंगे कितनी अच्छी सफाई है इसकी दीवार की। तो उसके बाद मैं आपको बताता चलूँ कि यहाँ पे ये जो छत है इसको भी पीवीसी की हुई है, ये बाहर की लाबी को पीवीसी की हुई है। तो यहाँ पे जो गांव है बहुत ऊपर आए हुए हैं हम, बहुत ऊपर शिंद्रा टॉप में आए हैं। तो ये जो है हमारी लाबी है। तो जो रूम पुट्टी के बाकी है, तो उसमें हम आपको बताते चलें कि ये पीवीसी की हुई है। यहाँ पे आप देख सकते हो, इसमें भी ये बिल आ रही है। अक्सर लोगों का कहना है कि भाई ये बिल जो है कैसे ख़त्म होगी। देखो, जब भी आप मकान बनाओगे, मेरा यही कहना है कि आपको जो है, आपका जो पीछे वाला एरिया है मकान का, आपको ज़मीन के साथ टच नहीं करना है। अगर आप टच करोगे तो आप यहाँ पे बिल ने आना ही आना है, कोई इसमें चांस ही नहीं है ना आने। इसका कोई हल ही नहीं है। हर एक पेंटर बताता है अभी इसमें ऐसा लगाओ, ऐसा लगाओ, उसकी कोई गारंटी नहीं होती है। उसका खर्चा हो जाएगा आपका, लेकिन उसकी कोई गारंटी नहीं होगी। और ये पीवीसी है, ऐसे पीवीसी भी नहीं करनी है जैसे इन्होंने की हुई है। ये पीवीसी मुझे पसंद नहीं आई, क्योंकि ये टूट जाती है, दीवार के साथ टूट जाती है। पीवीसी का काम सिर्फ छत में होता है, वो भी कहीं कहीं मैंने देखा है लटकी हुई है। लेकिन पीवीसी बहुत नाजुक चीज़ होती है। अगर आपने करवानी भी है, आप छत में करवा सकते हो, लेकिन दीवार के साथ नहीं। दीवार के साथ भी मैंने कई जगह देखी है, ये कंप्लेंट आई है कि पीवीसी टूट जाती है। तो रही बात इस बिल की, तो इसका जो आप जिसका मकान पीछे ज़मीन के साथ टच है, तो वहाँ पे बिल तो हर हाल में आनी है। जब मकान के रूम में बिल आ जाएगी तो आपका कुछ भी जो है मकान का वो जो है सिस्टम नहीं अच्छा रहेगा। तो ये रूम है, ये पीवीसी है। तो यहाँ पे हमने सिर्फ इस दीवार को सिंगल पुट्टी की है, आप देख सकते हो। तो अब हमने बंदा भेजा हुआ है वो पेंट लाने के लिए। तो ये हमारे जो आशु साहब हैं, बढ़िया पुट्टी बनाई है इन्होंने। पुट्टी ये देख ले तैयार हो चुकी है। आशु साहब, आप बताएं ज़रा पुट्टी जो है कैसे बनानी चाहिए। पुट्टी एकदम अच्छे से पानी मिक्स करके जी, हाथ से ऐसे जी, ऐसे करके पूरा ऐसे बनाना चाहिए, पूरा ऐसे जी। इससे पुट्टी एकदम अच्छी बन जाती है, फिर लगाने के काम आ जाती है अच्छे तरीके से। सर, ये हमारे आशु साहब थे। तो हम आपको बताएंगे कि ये हमारे पास वाटरप्रूफ प्राइमर है, जो हम इसको करेंगे। ये वाटरप्रूफ प्राइमर है, इसको उतार के पूरे को, तो उतारने के बाद हम इसको क्या करेंगे, इसको प्राइमर करेंगे, मोटा प्राइमर। उसके बाद वाटरप्रूफ पेंट करेंगे, इसको बिना पुट्टी के छोड़ेंगे। तो इसको हम कलर करेंगे, इसको भी जो डिज़ाइन डालेंगे दीवार वाले को, इसको हम आपको दिखा देंगे। सारा कुछ हम जब कंप्लीट हो जाएगा आपको दिखा देंगे। तो थैंक यू। तो इससे पहले भी आपने मेरी अच्छी सपोर्ट की है, आपका शुक्रिया। तो मैं ये चाहता हूँ कि जो है मुझे फॉलो भी करें, मेरी वीडियो को शेयर करें, तो कमेंट भी करें, मुझे बताएं। नेक्स्ट वीडियो के लिए जो है आप इंतज़ार करें, आपके सामने जो है अच्छी वीडियो लाएंगे हम इंशाल्लाह। तो अल्लाह आपको खुश रखे। तो शुक्रिया।